हर साल आता है, हर साल जाता है। इस साल आपको वो सब मिले जो आपका दिल चाहता है। दूर है अब से तो कोई गम नहीं, दूर रहकर भूलने वाले हम नहीं। मुलाकात नहीं होती तो क्या हुआ, बिना हैप्पी न्यू ईयर बोले रहने वाले हम नहीं। लोग आने वाले नए साल में बहुत कुछ नया मांगेंगे, पर मुझे वही आपका पुराना प्यार चाहिए और आने वाले हर साल के लिए चाहिए। इस रिश्ते को यूं ही बनाए रखना, दिल में यादों के चिराग जलाए रखना। बहुत प्यारा सफर रहा बीते साल का, इस रिश्ते को यूं ही जिंदगी भर बनाए रखना। आपको और आपके पूरे परिवार को नया साल मुबारक हो। ये नया साल आपकी जिंदगी में बहुत सारी खुशियां लाए।